अबे वहां बैठा बैठा खांसी जाके दवाई लिया। अरे बाबा दवाई तो लिया लेकिन मेरे पास पैसे तो है ना। पैसे ना तेरे पास ना। रुक जा मैं देता हूँ। ये पकड़। ठीक आ रही हूँ। लो पापा। ये पकड़ 500 रुपए और दवाई लेके घर को जल्दी आ जाइए। ठीक है जा। अबे यार इस लौंडे को बड़ी देर हो गई। जाओ अभी कुट्टी भी करनी है। कहाँ रह गए? फोन करके देखूं। हेलो। अरे बेटा कहाँ रह गया तू? अरे पापा अभी टाइम लगेगा, मेरा बोतल चल रही है। अच्छा बोतल चल रही है। हाँ। कितनी और बची बोतल? बस पापा आधी और रह गई, चलने वाली है। ठीक है बेटा आराम से आ जाइए तू। ठीक है पापा आराम से आऊंगा।